हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखा रही हूँ कि मेरे घर एक नया मेहमान आया है और ये है प्यारा सा बेबी पैरट। और ये दोस्तों मुश्किल से 15 दिन का होगा और ये इतना प्यारा है बट बहुत ही शाय है। और इसको हमने एक प्लास्टिक की बकेट में रखा है जिसमें चारों तरफ होल है और एयरेशन होती रहे जिससे। और इसके ऊपर हमने नेट भी लगाई है क्योंकि मच्छर बहुत हो रहे हैं और इसे मच्छरों से बचाना है हमें। इसमें दोस्तों नीचे तो मैंने पेपर की कटिंग डाल रखी है और उसके ऊपर सॉफ्ट सा हैंकी रखा है और इसके ऊपर इसे रखा है। और रात को हम इसे कपड़े से ढक देते हैं ताकि इसे थोड़ी गर्माहट मिलती रहे। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा हमारा ये नया मेहमान, प्लीज़ कमेंट करके बताएं और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, इसे घर लाए हुए अभी 2 से 3 दिन हुए हैं और ये मेरी आवाज़ भी पहचानने लगा है। आप देखिए कि कैसे मेरे बोलने पर ये रिप्लाई करता है। मिट्टू मिट्टू